अगर आप किसी ऐसे हवाई जहाज में हो जो गिरने वाला हो, तो ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि अपनी जान बचाने के लिए शरीर को गोल कर लेना चाहिए, लेकिन सच में ऐसा करना सही नहीं होता। उस समय सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप थोड़ा आगे की ओर झुक जाएं और अपने सिर को अपने हाथों से ढक लें। इस तरह बैठने से शरीर के ज़रूरी हिस्सों को ज़्यादा सुरक्षा मिलती है और सिर व गर्दन को चोट लगने का खतरा कम हो जाता है। आगे झुकने से गिरने के समय लगने वाला जोर रीढ़ की हड्डी पर कम पड़ता है,